कहाँ रह इसके गए पास हो तो तुम खाने लोग? की ढेर अकेले पड़ी मुझे डर हुई लग है। रहा है। बस हम लोग अभी आए। जल्दी आओ। ओ भाई पीछे भूत है, ओ भाई पीछे देखो। इसको पता लग गया कोई चीज है मेरे ये पीछे। क्या था? देख रहे पता नहीं क्या लगता है है। इस कपड़े के नीचे कुछ है। ओ भाई इसका दोस्त है, पता नहीं वो इसको डरा रहा। ओ ये लो दोस्तों ने इसके ऊपर प्रैंक कर दिया भाई, इसकी उसका तो जान आवाज लेने के ऐड हो पीछे गई। पड़े हुए हैं। आराम करो, मेरा हार्ट फेल होते होते बचा है। ओ वो भाई तो बोल सब रहा है ठीक मुझे है, मारना लेकिन चाहते तू हो यहाँ पर क्या। बैठा क्या कर रहा है? गाइस खाना वीडियो तो अच्छा इधर लगे रखा तो हुआ लाइक है। कर देना जब मैं प्लीज। तुम दोनों से फोन पे बात कर रहा था तो मुझे ऐसा महसूस हुआ है कि ये कपड़ा हवा में उड़कर मेरे बोल पास रहा आ रहा है है। कपड़ा लो हवा जी, के ऊपर उड़ फिर रहा से था, इसका डर पता शुरू नहीं हो क्या गया। है। ओए तुझे कितनी बार वो बोला है कि इसका ड्रोन फिल्में ना देखा कर। ये नहीं उन्हीं समझ फिल्मों रहे, के बोल रहे असरात हैं तुम्हारे जो तुम दिमाग बोल पर रहे हो ये सवार है। वो कसम है, से मेरा ड्रामे कर रहे यकीन हो। करो, मैंने अपनी आंखों से वो देखा बोल रहा है है। मैंने अपनी हाँ, हमने आंखों कर से लिया देखा तुम्हारा है। यकीन। हवा चल रही वीडियो है, अच्छा ये लगे कपड़ा तो शायद लाइक कर हवा के देना साथ प्लीज उड़कर यहाँ गाइस पर आया प्लीज। होगा। चल अब सोचना छोड़, आजा पार्टी शुरू करते हैं। ओ